वेलकम ऑल इलेक्ट्रॉनिक्स रेज। ये आपकी हायर की मशीन आ गई है 7 kg की 5 स्टार के साथ में। और ये सेमी ऑटोमेटिक रहेगी 2026 की लेटेस्ट टफ एंड ग्लास। ये आपको मिल जाएगा यहाँ पर। ये ड्रायर आपका हो जाएगा 4.2 kg का। और ये वॉशर हो जाएगा 7 kg का आपका। और इसमें आपका ये फ़िल्टर हो जाएगा। बाकी ये आपका अंदर से मैनुअल कंट्रोल करने के लिए बटन हो जाएगा, स्पिन के लिए, वॉश टाइमर के लिए और स्पीड के लिए। ये गाइस चेक